नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल में आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हो कि एयरटेल पुक कोड कैसे आप खोल सकते हो अपने मोबाइल फ़ोन से। या वोडा पुक कोड है आपके में, BSNL पुक कोड है, जियो या जियो पुक कोड है, या आइडिया पुक कोड है। तो आप किस तरह से इनका पुक कोड खोल सकते हो हम आपको दिखा देते हैं। जियो का पुक कोड किस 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 तरीके से आप खोल सकते हो। ये पुक 2 दे रखा है इसमें, 6616 4815 दे रखा है इसमें। आइडिया पुक कोड आपको किस तरह से खोल सकते हो, 1 2 3 4 5 आप स्क्रीन पर देख सकते हो आपको किस तरह से आइडिया का पुक कोड खोलना होगा। ज़्यादातर सोचते हैं कि दुकान पे जाएं या दुकान वाला खुलेगा या नहीं खुलेगा। आप घर बैठे पुक कोड अपना खोल सकते हो, या जोन सा भी सिम का लगा हो आपकी का, या वोडा पुक कोड आप किस तरह से खोल सकते हो। स्क्रीन पर आप देख सकते हो कि आपको किस तरह से वोडाफोन का पुक कोड आप किस तरह से खोल सकते हो। 1 2 3 4 और एयरटेल पुक कोड आप किस तरह से खोल सकते हो। एयरटेल सिम पुक नंबर, माई ऑफर नंबर, ये सब कुछ होता है। गुड बाय।